सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल उसामा यूट्यूब चैनल को और बेल का आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही कमाल की चीज़ बताने जा रहा हूँ। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंग ट्यून कैसे बना सकते हैं, कि आप अपने नाम की रिंग ट्यून कैसे क्रिएट कर सकते हैं। आपने काफ़ी लोगों को, अपने दोस्तों को देखा होगा कि अपने नाम की रिंग ट्यून उन्होंने लगाई होती है। आज मैं आपको बताऊंगा आप कैसे बना सकते हैं। दोस्तों आपको उसके लिए एक ऐप की ज़रूरत होगी। आप ऐप मैं आपको बताऊंगा कि आपने कैसे डाउनलोड करनी है, क्योंकि वो प्ले स्टोर पर नहीं है। आप सबसे पहले जो आप वीडियो देख रहे हैं आपने इस वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल कर लेना है। फिर ये टाइटल होता है, टाइटल के नीचे जब आप आएंगे तो ये डिस्क्रिप्शन होता है, डाउनलोड लिंक हेयर पे आपने जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। चलिए दोस्तों, जैसे ये डाउनलोड होएगी तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये कैसी आए। ये है ऐप, मैं नेम रिंगटोन मेकर के नाम से ऐप है। ये जैसी ओपन होगी, जिस सारी एड्स हैं ये खोलते ही इसे क्लिक करते ही आप प्ले स्टोर पर पहुँच जाएंगे, पर आपने इस पर क्लिक नहीं करना। माई रिंगटोन एक लैंग्वेज का ऑप्शन है, माई रिंगटोन का ऑप्शन है। लैंग्वेज आप जो मर्जी सिलेक्ट कर सकते हैं, माई रिंगटोन पे आपने आना है। मैंने कोई भी रिंगटोन अभी नहीं सिलेक्ट की हुई, आपने प्लस पे क्लिक करना है। फिर ये प्रीफिक्स हेलो, हाय, मिस्टर, मिसेस, डॉक्टर, कोई भी आप कर सकते हैं। मैं मिस्टर कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना नाम लिखना है, किसी का भी नाम लिखना है, अपने फ्रेंड का लिख दें, किसी का भी लिख दें जिसके नाम की अपनी रिंगटोन क्रिएट करनी है। मैं अपना नाम लिख देता हूँ। अगर ये भी आपने कोई भी रिंगटोन ले लेनी है, फिर ये आपने 1:1 से ठीक है। और वॉल्यूम आपने कितना रखना है, ये फुल्ली ठीक है। ये वॉइस मेल या फीमेल, ये मेल की, ये फीमेल की सही रहेगी। उसके बाद दोस्तों आपने ये म्यूज़िक सिलेक्ट कर लेना है। कोई भी एक म्यूज़िक सिलेक्ट कर लेते हैं। तो उसके बाद हम रिंगटोन को प्ले करेंगे। ये देखिए कितनी कमाल की रिंगटोन, एक दफ़ा और आपको सुना देता हूँ। यहाँ से म्यूज़िक को ज़रा चेंज करते हैं। आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, ये डाउनलोड का ऑप्शन है, किसी भी नाम से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये डाउनलोड करते ही ये देखिए ये मेरी रिंगटोन सेव हो गया। ये देखिए आप इस तरह करके इसे, ये देखें यहाँ से, अब यहाँ पर यहाँ से आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, जिसको मर्जी व्हाट्सएप स्टेटस बनाएं। चलो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल टेक्निकल उसामा को सब्सक्राइब कर लो और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले, ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक आसानी से मिल सके। आप यहाँ से सेट रिंगटोन भी कर सकते हैं कहाँ पे आपने लगानी है।